वेलकम वेलकम। उम्मीद होगी आप सभी लोग ठीक होंगे, मैं भी ठीक हूँ। तो आज हम लोग बनाने वाले हैं बीफ कढ़ाई। अगर आपने मेरी वीडियो नहीं देखी पिछली वाली जिसमें मैंने बीफ बनाए थे तो आप जाके वो देख लिए, मैं डिस्क्रिप्शन में भी लिख दूँगी रेसिपी। तो मैंने बीफ फ्रीज़ कर दिए थे, अब हम इसका कढ़ाई बनाएंगे। बीफ टिक्का बना के हम लोग इसको फ्रीज़ कर देते हैं इस तरह कढ़ाई के लिए। जब हम वो कढ़ाई बनाते हैं तो हम इसको फ्रीज आउट कर लेते हैं। अब हम बीफ कढ़ाई का टिक्का रेडी करेंगे, मसाला रेडी करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने टमाटर ले लिया है जो कि मैंने छील के इसको कट कर लिया है। और अब हम बीफ कढ़ाई का मसाला बनाएंगे। टमाटर को हम लोग अच्छे से खुल चुकी है। हम इसमें डालेंगे हरी मिर्चें, हरा धनिया। मैंने इसमें हरी मिर्चें डाल दी हैं। अब मैं इसमें डालूंगी अदरक। अब हम इसको 5 मिनट भूनेंगे। फिर हम लोग हरा धनिया डाल के इसको दम पे रख देंगे। नहीं डलता है, अगर हम कढ़ाई में ज़्यादा पानी डालेंगे तो कढ़ाई का जायका खराब हो जाएगा। इसका ऑयल ऊपर आ गया है, मैंने इसको दम पे लगा। आ गया नहीं है, जब इसका ऊपर आ जाएगा तेल तब मैं आपको दिखा दूंगी। तो हमारा ये डिश तैयार है और मैंने हरा धनिया और अदरक पहले से कट करके रखी हुई थी एंड इसमें मैंने ऐड कर दिया है। थैंक फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। बाय बाय।